दोस्तों अगर आपके कफ के साथ में खून आता है, यानी कि खांसते टाइम आपको खून आता है या फिर ज़्यादा आपको खांसी आती है, कफ ज़्यादा बनता है, सुबह उठते आपको मुंह से कफ निकलता है, तो इस समस्या के लिए आपको वासा अवले का सेवन करना है। वासा अवले एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी से बना हुआ अवले होता है, यानी चटनी जैसा होता है। ये किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। इसकी 1 से 2 चम्मच आपको गर्म दूध के साथ में सुबह शाम खाना खाने से पहले सेवन करना है। लगातार कई दिन तक सेवन करते हैं तो इससे आपकी जो कफ की समस्या है या कफ से खून आने की समस्या है वो हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। आप आजमा के ज़रूर देखिए। ऐसे और टिप्स पाने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।